तो आज हम ये स्पीकर सही करना सिखाएंगे। बिल्कुल प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, चार्जिंग की प्रॉब्लम बार बार नहीं फेस करेगी। TG 113 स्पीकर है। इसके अंदर क्या हो रखा है कि इसकी जो प्रिंट है ना वो भी टूटी पड़ी है, तो इसका भी सॉल्यूशन हम बताएंगे। एकदम ओके सॉल्यूशन है, जिससे आपको बार बार ये प्रॉब्लम फेस नहीं करनी पड़ेगी सॉकेट की। ठीक है, मैं बताता हूँ। ये जो पॉइंट है ये माइनस है, ये प्लस है। यहाँ से भी अपन कर सकते हैं, इस कॉइल पे भी, और प्रिंट है वो तो प्रिंटों पर भी लगा सकते हैं। ठीक है ना, मैं बताता हूँ। आपको एक ये USB केबल लेनी है, जो आगे से कट करनी है, जहाँ से अपन मोबाइल चार्जिंग करते हैं ना वहाँ से कट करनी है। इसके अंदर से 4 तार हो तो प्लस माइनस देख के आप निकाल देना। ठीक है ना, बाकी मैंने तो यहाँ पर 2 पॉइंट वाली ली है, प्लस माइनस वाले। बस यहाँ ऐसे सील के रख दो इसको। यहाँ पर प्लस माइनस का खास तौर पे ध्यान रखना आप, नहीं तो दिक्कत हो जाएगी। ठीक है, ये हो गया। अब इसको एक बार केबल डाल के अपन चेक करेंगे।
प्लस माइनस का विशेष कर ध्यान रखना आप। पूरी तरह से प्रॉब्लम सॉल्व करके दूंगा मैं। कोई हवा में पहुंचो। नवाय घेरो के नहीं तो अपन ने यहाँ पर सोल्डिंग किया था, तब वो केबल हमारा ख़राब थी थोड़ी, तो ये नई केबल और निकाली है हमने। अब वो ये भी ध्यान रखना केबल भी ख़राब ना हो, तो भी चार्जिंग नहीं होगा। अब इस पॉइंट को इधर देंगे हम। ठीक है ना, ये पॉइंट लगा दिया अपन दोनों। एक बार चेक कर लेते हैं। पर पॉइंट ले ही नहीं रहा है, तो कोई ना कोई तो दिक्कत आ ही रही है इसमें। इसको छोटा बारीक कट करते हैं। अब इस कॉइल पे तो हो ही नहीं रहा है, या फिर कोई सप्लाई वप्लाई ख़राब होगी तो बात अलग है। ये भी दिक्कत आ सकती है आपके सामने। ठीक है, अब अपन इसको क्या करेंगे, ये बैटरी के पॉइंट दिख रहे हैं ना प्लस माइनस, इसको डायरेक्ट कर देंगे। बत्ती नहीं जलेगी इसके अंदर, पर ये चार्जिंग ज़रूर होगा आपका, वो मैं दिखा सकता हूँ।
ये प्लस माइनस दिख रहे होंगे आपको, दिखा देता हूँ। ये देखो प्लस माइनस, बैटरी बी, बैटरी प्लस माइनस। तो अपन इसके ऊपर ही सोल्डिंग डाल देंगे। अब ये डायरेक्ट करके देख रहे हैं एक बार, ऐसे भी हो रहा नहीं है वो, क्या पता कॉइल ही ख़राब हो, कोई शॉर्ट ही हो, प्रिंट है नहीं उसके ऊपर, हो भी सकता है। अब इसको अपन चेक करेंगे। अब देखो ये हो गया। अब लाइट तो जलेगी नहीं, बैटरी तो पूरी डिस है। मैं आपको चालू करके दिखा देता हूँ स्पीकर। ये देख लो, ठीक है ना। वायर निकल गया, मैं वापस डालता हूँ वायर। ठीक है, ये देखो प्लस माइनस पे जुड़ गया। अब अपन को इसकी पावर ऑन करनी है। पावर ऑन बटन, ये पावर ऑन बटन है। Welcome to Art Classic Bluetooth mode. ये तैयार हो गया। अब ये चार्जिंग लेगा, टेंशन की बात नहीं है। रेड बत्ती नहीं होगी, बाकी चार्जिंग लेगा ये।